गुड इवनिंग फ्रेंड्स, हाउ आर यू। वेलकम टू सूरज कुमार चैनल। तो लीजिए पेज से एक शानदार पेशकश फ्रेंड, देखिए शॉर्पनर पेन सेट जी, ये बहुत ही लाजवाब शार्पनर है फ्रेंड्स। इसमें चार्जर सिस्टम अवेलेबल है और आप इसको कहीं भी आसानी से अपने ऑफिस, दुकान, कहीं भी आप इससे ले जा सकते हैं। स्कूल देखिए कुछ इस तरह का ये काम करता है। इसमें चार्जेबल इलेक्ट्रिक सिस्टम और सारा कुछ इसमें अवेलेबल है। इसमें म्यूजिक सिस्टम भी अवेलेबल है जो कि अपने मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट करके आप इसे कहीं भी यूज कर सकते हैं। देखिए आपके बच्चों के लिए बहुत ही लाजवाब प्रोडक्ट लेके आया हूँ फ्रेंड। देखिए कुछ इस तरह का ये काम के लिए आता है। इतना ही नहीं, आपको इससे 2 साल की वारंटी भी मिल जाती है। तो शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू।